हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो हम लोग आगे बढ़ रहे हैं नॉर्सा 10 के सीरीज़ में। तो हम लोग एक वन ऑफ द इम्पोर्टेंट टॉपिक जो कि कई सारे बच्चों को कन्फ्यूजन होता है डिफरेंट एडवेंटिशियस साउंड को, या तो वो क्लिनिकल बेसिस पे आपको क्वेश्चन पूछ सकते हैं या फिर स्ट्रेट फॉरवर्ड उसका डेफिनेशन दे करके वो बोलेगा कि ये कौन सा साउंड है, एंड ऑप्शन में आपको नेम दिया रहेगा। तो इसको टर्म एंड कंडीशन या फिर कोई डिजीज़ कंडीशन दे करके वो पूछेगा कि इस डिजीज़ में कौन सा साउंड हमें सुनने को मिल सकता है। तो मैं आगे इस वीडियो में बताऊंगी कौन से साउंड को कैसे आइडेंटिफाई करें, उसका क्या क्या क्राइटेरिया है और कौन कौन से क्लिनिकल्स कंडीशन में या डिजीज़ कंडीशन में हमें वो साउंड मिल जाएगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, जो कि हमारे नॉसेट पॉइंट ऑफ व्यू से ज़्यादा इम्पोर्टेंट है ये टॉपिक। तो पहला है हमारा क्रैकल्स। देखो, जब भी हमें क्रैकल्स का नाम बोले तो आपको एक चीज़ दिमाग में आ जानी चाहिए। क्रैकल्स बोलते हैं तो हमें दिमाग में होना चाहिए ये क्या है। ये एक हाई पिच साउंड है, पॉपिंग ड्यूरिंग इंस्पिरेशन। तो हमें ये बहुत मुश्किल से पूछता है, डेफिनेशन में अगर पूछ सकता है क्रैकल्स क्या है तो इसके लिए याद रखना पड़ेगा कि ये क्या है, हाई पिच साउंड है। ये कब मिलता है, जब हमारे अंदर में ना पानी भरा हो, जब हमें लंग्स के अंदर में फ्लूइड ज़्यादा हो जाए तब हमें क्या मिलेगा, मतलब ये मिलेगा, हमें क्रैकल्स मिलेगा। देखो कंडीशन क्या क्या है हमारा। फाइन, इसका भी टाइप्स है, फाइन क्रैकल, हेयर रबरिंग जैसे साउंड देखेगा, कोर्स क्रैकल, गर्गलिंग जैसे हम लोग गार्गल करते हैं ना पानी लेकर के। सीधा याद रखो, यहाँ देखो वाटर दिया हुआ है, जब हमें पानी भरा रहेगा लंग्स में, कौन कौन सी कंडीशन में पानी भरा, जैसे कि एडिमा हुआ, पल्मोनरी एडिमा, निमोनिया हो गया, हार्ट फेलियर हुआ, ARDS कंडीशन में हमें हमारे लंग्स में पानी ज़्यादा होगी तो हमें कौन सा साउंड देखने को मिलेगा, तो हमें देखने को मिलेगा क्रैकल्स। तो ये एक ओवरव्यू है। क्रैकल एक हाई पिच साउंड है, कब दिखेगा, जिस जिस कंडीशन में पानी भरेगा वहाँ वहाँ क्रैकल देखने को मिलेगा। अब थोड़ा डीप में जाएंगे तो वो पूछेगा फाइन क्रैकल और कोर्स क्रैकल में क्या डिफरेंस है। तो जो गार्गलिंग जैसा साउंड रहेगा वो कोर्स क्रैकल आएगा। तो इतना डिफरेंस नहीं जाएगा क्योंकि ये टॉपिक थोड़ा सुपरफिशियली पूछने वाले हैं, बस डिजीज़ कंडीशन दे करके या तो उसका डेफिनेशन दे के पूछ सकता है, ठीक है। तो चलो नेक्स्ट साउंड देखते हैं। नेक्स्ट है व्हीजिंग। व्हीजिंग है साउंड। तो देखो व्हीजिंग हमें कौन कौन से कंडीशन, ये क्या है, म्यूजिकल हाई पिच व्हिशलिंग साउंड जैसे देखेगा। ये हमें मेनली, देखो व्हीजिंग का नाम लेते ही एक कंडीशन जो याद होनी चाहिए, जो एग्जामिनर का फेवरेट है, वो है आस्थमा। हमें व्हीजिंग कहाँ देखने को मिलेगा, आस्थमा के कंडीशन में। ये कैसा साउंड है, म्यूजिक जैसा। देखो यहाँ इंस्ट्रूमेंट का सिम्बल्स दिया है ना, म्यूजिकल साउंड है, कहाँ देखने को मिलेगा, आस्थमा में। क्यों देखने को मिलेगा, नैरोइंग नैरोइंग ईयरवे है ना, ये ईयरवे है हमारा, ये नैरो हो जाएगा जबकि ये ऐसे होने चाहिए। और ब्रोंको स्पाज्म हो जाएगा, जब भी ब्रोंकस में मतलब स्पाज्म सोइलिंग वगैरह आ जाएगी तो नैरो हो गया पाथ ना। आस्थमा में भी वही होता है। तो हमें क्या देख रहे हैं, म्यूजिकल साउंड जिसको बोलते हैं व्हीजिंग। तो इसमें एक एग्जांपल अगर मैं याद रखूँ तो क्या रखूँ, इसमें आपको याद रखना पड़ेगा आस्थमा में हमें क्या देखने को मिलता है, व्हीजिंग। इसका कैसा व्हीजिंग कैसा कैरेक्टर्स है साउंड का, ये भी एक हाई पिच साउंड है। कैसा है, म्यूजिकल साउंड है। क्यों होता है, क्योंकि एयरवे नैरो हो जाता है, या तो वो स्पाजम के कंडीशन में हो जाए जैसे कि ब्रोंको स्पाजम, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं, सारे के सारे साउंड इम्पोर्टेंस है, ठीक है। देखो एक है रॉनचाई। देखो रॉनचाई जो है, प्रोनाउंसिएशन में भी डिफरेंस हो सकता है, पर रॉनचाई देखो स्पेलिंग देख लो। ये क्या है, ये लो पिच है। अभी दो मैंने जो साउंड बताया क्रैकल एंड व्हीजिंग, वो हाई पिच है। अभी जो मैं बता रही हूँ रॉनचाई, वो क्या है, लो पिच साउंड है। हमें कहाँ देखने को मिलता है, COPD, ब्रोंकाइटिस, दोनों कंडीशन हमें क्या देखेंगे, रॉनचाई। क्लियर विथ कफ, लाइक स्नोरिंग, जैसे सोते टाइम हम लोग खर्राटे मारते हैं, जो आवाज़ निकलता है ना खर्राटे वाला, वैसे ही ये इसका भी साउंड का आवाज़ होता है, स्नोरिंग जैसा। स्नोर यहाँ दिया हुआ इसका कैरेक्टरिस्टिक। अगर हमें डेफिनेशन में बोलेगा सम पेशेंट हैविंग स्नोरिंग साउंड एंड लो पिच संबल, ये कौन सा साउंड किया है, और COPD पेशेंट इज एडमिटेड
एंड इज स्नोरिंग एंड ऐसे कुछ कुछ कैरेक्टर करके वो क्लिनिकल बेस पे भी पूछ सकता है क्वेश्चन, या स्ट्रेट फॉरवर्ड भी पूछ सकता है कि COPD में कौन सा हमें ब्रेथ साउंड देखने को मिलेगा। तो क्या होगा, हमारा रॉन्चाई देखने को मिलेगा। ठीक है, तो नेक्स्ट साउंड हम देखते हैं। नेक्स्ट है हमारा पेरिकार्डियल फ्रिक्शन रब। पेरिकार्डियल फ्रिक्शन रब जो है हमारा, देखो यहाँ पे इस पिक्चर में क्लियरली दिखा दिया, फ्रिक्शन मतलब घिसरापन जैसा कोई भी चीज़। पेरिकार्डियल, मैंने कितना ख़राब डायग्राम बनाया, चलो तो देखो यहाँ पे ना पेरिकार्ड रब फ्रिक्शन रब होगा इधर में ये, तो क्या होगा, ये लो होगा, हार्श ग्रैंटिंग साउंड वन इन्फ्लेम द प्लूरा। ये प्लूरल में जब इन्फ्लामेशन वगैरह होगा और ये एक दूसरे में घिसावट होगी इसमें, है ना, वेसरल प्लूरा पेराइटल प्लूरा में, तब देखने को मिलेगा। यूजुअली ये पेनफुल होता है, थिक प्लूराइटिस होता है। इसका बस कैरेक्टरिस्टिक्स है। ऐसा चीज़ कंडीशन का एग्जाम्पल नहीं पूछ, ये बहुत कम पूछा जाता है, अगर चाहो तो आप नहीं भी पढ़ सकते हो। बाकी जो मैंने 3 बताया और ये और एक है जो मैं पढ़ाने वाली हूँ, ये सबसे ज़्यादा पूछा जाने वाला साउंड है। ये क्या है, स्ट्राइडर। स्ट्राइडर जो है हमारा, ये भी एक हाई पिच साउंड है। ठीक है, इंस्पायरेटरी व्हीजिंग भी इसको बोलते हैं। ये कब कहाँ देखने को मिलेगा, अपर एयरवे जब ऑब्स्ट्रैक्शन होगा। अपर एयरवे होता है और लोअर एयरवे, देखो ट्रैकिया जहाँ से हमारा, ये देखो ये ट्रैकिया है, बाइफोर्केशन हुआ, फिर यहाँ पे लंग्स एल्वेलाई है ना, तो मान लो यहाँ कैरिना तक अपर एयरवे। यहाँ ऊपर में जो भी हमारा ट्रैक में डिफ़िकल्टी है, तब जो हमारा देखो फॉरेन बॉडी वगैरह कोई भी आएगा यही ना अटकेगा। तो अगर उसमें हो रहा है फॉरेन बॉडी, अगर कोई निगल लिया है तो उसमें भी हमारा कौन सा साउंड दिखेगा, स्ट्राइडर दिखेगा, अपर एयरवे ऑब्स्ट्रक्शन के कारण। ठीक है, तो स्ट्राइडर को हमें पूछेगा विच साउंड इज ऑल्सो नॉन एज, विच साउंड इज ऑल्सो नॉन एज इमरजेंसी, विच साउंड इंडिकेट इमरजेंसी कंडीशन। तो ये एक स्ट्राइडर है जो कि इमरजेंसी कंडीशन को डिनोट करता है। ठीक है, तो आई होप कि आपको ये साउंड और विथ एग्जांपल आप इसको याद रख लेना नॉर्सट पॉइंट ऑफ व्यू या फिर अदर एनी नर्सिंग एग्ज़ाम के लिए। सो थैंक यू सो मच। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो डू सब्सक्राइब टू माई चैनल एंड शेयर दिस वीडियो विथ योर फ्रेंड्स, those whoever are needed for this video, and do connected to my channel, do subscribe to my channel, and thank you for this.